हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज हम एस्थाकाइंड के सभी कफ सिरप के बारे में बात करेंगे। एस्थाकाइंड एक कफ प्रिपरेशन है जो 3 फॉर्म में आता है, एस्थाकाइंड, एस्थाकाइंड LS और एस्थाकाइंड DX सिरप। सबसे पहले हम बात करते हैं एस्थाकाइंड के बारे में। एस्थाकाइंड एक कफ एक्सपेक्टोरेंट है, मतलब कफ को बाहर निकालने की दवा है। जब आपको गीली खांसी होती है, कफ होता है, छाती में कफ जमा हुआ होता है, ऐसे में डॉक्टर आपको एस्थाकाइंड सिरप प्रिस्क्राइब करते हैं। एस्थाकाइंड में टर्बोटलिन होता है, ब्रोमेक्सिन होता है और गुआफेनेसिन होता है। टर्बोटलिन एक ब्रोंको डायलेटर है जो सिकुड़ी हुई श्वास नली को डायलेट करता है, चौड़ा करता है और कफ को निकालने में मदद करता है। साथ में ब्रोमेक्सिन एक म्यूकोलिटिक है और म्यूकोकाइनेटिक है, मतलब ये क्या करता है, जो जाड़ा थिक कफ होता है उसको पतला करता है और उसको बाहर निकालने में मदद करता है। और साथ में गुआफेनेसिन है जो एक्सपेक्टोरेंट है और कफ को बाहर फेंकने में मदद करता है। इस तरह से एस्थाकाइंड मैनकाइंड का एक बहुत ही अच्छा कफ एक्सपेक्टोरेंट है जिसका उपयोग डॉक्टर द्वारा अस्थमा में, गीली खांसी में और छाती में जमे हुए कफ को बाहर निकालने में किया जाता है। जनरली डॉक्टर एस्थाकाइंड को 10 ml दिन में 2 बार लेने की सलाह देते हैं। वैसे तो एस्थाकाइंड काफ़ी सेफ और सुरक्षित प्रोडक्ट है, फिर भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट जैसे कि पेट में दर्द होना या सर में दर्द होना, जी घबराना, उल्टी आना, ऐसे कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट या बहुत ज़्यादा प्यास लगना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। अदरवाइज़ एस्थाकाइंड एक बहुत ही सुरक्षित कफ सिरप है। दूसरा प्रोडक्ट है, उसका नाम है एस्थाकाइंड LS सिरप। एस्थाकाइंड LS भी एक कफ एक्सपेक्टोरेंट है जिसका उपयोग गीली खांसी में, अस्थमा में कफ को बाहर निकालने में और जहाँ लंग्स में कफ जमा होता है, श्वसन प्रणाली में कफ जमा होता है, उसको निकालने में किया जाता है। एस्थाकाइंड LS में लीवोसाल्बुटामोल होता है, एम्ब्रोक्सोल होता है और गुआफेनेसिन होता है। ये एक शुगर फ्री प्रिपरेशन है। अभी लीवोसाल्बुटामोल क्या करता है, ये भी एक ब्रोंको डायलेटर है, मतलब हमारी सिकुड़ी हुई श्वास नली को चौड़ा करता है और कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलिटिक और म्यूकोकाइनेटिक है, मतलब ये कफ को पतला करता है और कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। और साथ में गुआफेनेसिन एक कफ एक्सपेक्टोरेंट है जो कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। इस तरह तीनों ड्रग मिलके एस्थाकाइंड LS को एक बहुत ही अच्छा कफ एक्सपेक्टोरेंट बनाते हैं जो छाती में जमा हुए कफ को निकालने में बहुत ही प्रभावशाली है। अभी तीसरा प्रोडक्ट जो आता है उसका नाम है एस्थाकाइंड DX। ये देख सकते हैं आप, एस्थाकाइंड DX। एस्थाकाइंड DX को ड्राई कफ के लिए, जब आपको सूखी खांसी होती है, ऐसे में डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। एस्थाकाइंड DX में 3 मेडिसिन होती हैं, ये देख लीजिए आप, डेक्सोमेथार्फिन और साथ में क्लोरफिनामिन मैलिएट और फिनालेफ्रिन। अभी डेक्सोमेथार्फिन क्या है, ये एक कफ सप्रेसेंट है। जब आपको सूखी खांसी होती है तो उसको ये सप्रेस करता है कफ सेंटर को और आपको सूखी खांसी से आराम दिलाता है। और साथ में फिनालेफ्रिन है और CPM है। CPM मतलब क्लोरफिनामिन मैलिएट। अगर ये एक एंटी एलर्जिक है, अगर आपको खांसी एलर्जी की वजह से है और आपको नाक से पानी आ रहा है, खांसी हो रही है, दम जैसा लगता है, आपको बार बार धसका आता है, ऐसे में क्लोरफिनामिन मैलिएट आपको एलर्जी वाली खांसी से आराम दिलाने में मदद करता है। और साथ में फिनालेफ्रिन है। फिनालेफ्रिन क्या है, एक डीकंजेस्टेंट है, मतलब अगर आपकी छाती में कंजेशन है, नाक बंद है, उससे आराम दिलाने में मदद करता है। और इस तरह से तीनों ड्रग मिलके, मतलब डेक्सोमेथार्फिन, क्लोरफिनामिन मैलिएट और फिनालेफ्रिन, तीनों ड्रग मिलके एस्थाकाइंड DX को एक बहुत अच्छा कफ सिरप बनाते हैं जो सूखी खांसी से आराम दिलाने में बहुत ही इफ़ेक्टिव है और पेशेंट को 2 से लेकर 3 दिन में ही आराम दिला देता है। वैसे तो एस्थाकाइंड DX काफ़ी सुरक्षित दवाई है, फिर भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट जैसे कि उल्टी होना, जी घबराना या पेट में दर्द होना या कभी कभी बहुत ज़्यादा नींद आना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट एस्थाकाइंड DX के साथ दिखे गए हैं। अगर आपको कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट होते हैं
तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। डॉक्टर जनरली एस्टाकाइन DX सिरप को 10 ml दिन में 2 बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन फिर भी इसकी डोज इंडिविजुअल पेशेंट में डिफरेंट हो सकती है। तो मैं आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे कि एस्टाकाइन के 3 फॉर्म आते हैं। एस्टाकाइन सिरप जो एक कफ एक्सपेक्टोरेंट है और गीली खांसी में कफ को बाहर निकालने में प्रिस्क्राइब किया जाता है। एस्टाकाइन LS भी एक कफ एक्सपेक्टोरेंट है जिसको दमा में, अस्थमा में या जहाँ पर गीली खांसी होती है, कफ जमा होता है, उसको बाहर निकालने में प्रिस्क्राइब किया जाता है। और एस्टाकाइन DX एक कफ सप्रेसेंट है, मतलब ड्राई कफ के लिए यूज़ होता है, जहाँ पर पेशेंट को सूखी खांसी होती है, एलर्जी होती है, नाक से पानी बहता है, ऐसे में एस्टाकाइन DX को प्रिस्क्राइब किया जाता है। मैं आशा करता हूँ आपको एस्टाकाइन रेंज के बारे में ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल आपका अपना फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद।